यदि सेन की सबसे दिमाग घुमा देने वाली सस्पेंस फिल्म की बात की जाए तो मुझे लगा है कि ज्यादातर लोगों के दिमाग में सबसे पहले जो नाम आएगा वह है मशहूर फिल्म द इनविजिबल गेस्ट। और आज हम जिस फिल्म की बात करने जा रहे हैं वह उसी फिल्म के निर्देशक की एक और रचना है मिराज। कई लोगों का मानना है कि यह फिल्म अपने पूर्ववर्ती की तुलना में और भी ज्यादा दिमाग को झकझोर देने वाली है। जो लोग इसे देख चुके हैं वे सभी इसे लेकर यही राय रखते हैं। यह तो गजब की फिल्म है, देखने वालों की आंखें फटी की फटी रह जाती हैं, दिमाग पूरी तरह हिल जाता है। तो ज्यादा वक्त न गंवाते हुए आइए देखते हैं कि यह फिल्म कितनी जबरदस्त। कहानी एक तूफानी बिजली कड़कती रात में शुरू होती है। छोटा लड़का निक अपने टीवी के सामने बैठा खुद का एक म्यूजिक वीडियो रिकॉर्ड कर रहा होता है, लेकिन कुछ ही देर में उसे बाहर से अजीब सी आवाजें सुनाई देती। निक सावधानी से पर्दा हटा रहा है और देखता है कि उसके पड़ोसी एंजल और उसकी पत्नी के बीच झगड़ा हो रहा है। महिला की दर्द भरी चीखें सुनकर निक को शक होता है कि कुछ बुरा हो रहा है। वह डरते डरते पड़ोसी के घर जा रहा है, लेकिन जैसे ही वह अंदर कदम रखता है उसकी नजर जमीन पर पड़ी पड़ोसी की पत्नी की लाश पर जाती है। डर के मारे निक लाश के पास जाकर हालात समझने की कोशिश करता है, लेकिन तभी वह देखता है कि एंजल के हाथ में खून से सना एक चाकू है और वह उसे सब धोकर देख रहा है। निक की आंखें भय से चौड़ी हो जाती हैं। वह तुरंत पलटकर दरवाजे की ओर दौड़ता है, लेकिन वह इतना घबरा जाता है कि सड़क पार करते समय एक गाड़ी उसे टक्कर मार देती है और वह मौके पर ही दम तोड़ देता है। निक की ठंडी पड़ी लाश को देखकर एंजल के चेहरे पर पछतावे के भाव नजर आए। उसने भले ही अपनी पत्नी को खुद मारा, लेकिन